अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम आपके लिए जिस प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर आए हैं वो डॉलेंस का माइक्रोवेव है DW374। ये एक मिड साइज़ मिड रेंज माइक्रोवेव। बहुत से लोग जो कि छोटा माइक्रोवेव लेना चाह रहे होते हैं लेकिन वो बहुत ज़्यादा छोटा नहीं लेना चाह रहे। जैसे डॉलेंस के अंदर या किसी भी ब्रांड के अंदर सबसे छोटा माइक्रोवेव आता है 20 लीटर्स, वो होता है एक प्लेट के लिए। लेकिन लोग चाहिए, बहुत से लोग कहते हैं कि हमें एक मिड साइज़ माइक्रोवेव चाहिए जिसकी प्राइस भी मुनासिब हो, जो बहुत ज़्यादा महंगा भी ना हो और जिसके अंदर एक नॉर्मल डिश साइज़ भी आ जाए, जिसके अंदर मतलब प्लेट से बड़ा डिश आ जाए और प्राइस भी बहुत ज़्यादा ना हो। जैसे कि आप देखते हैं सारे जो मिड साइज़ से थोड़े से आप ऊपर जाते हैं तो वो 40 प्लस में चले जाते हैं। तो ये है डॉलेंस का एक मिड साइज़ मिड रेंज माइक्रोवेव जिसके अंदर मैनुअल ये टैप्स आते हैं। इसके साथ एक हैंडल आता है जो ग्रिप के लिए होता है। ओवरऑल ये ब्लैक फिनिश के अंदर आता है। साइड्स इसकी स्टेनलेस स्टील की होती हैं, गैल्वनाइज्ड होती हैं, एंटी रस्ट लगा हुआ होता है। तो ओवरऑल इसकी जो बॉडी है वो एक बहुत अच्छे मटेरियल का लुक देती है आपको। अब मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूँ। इसके अंदर आपको एक ये ट्रे देखने को मिल जाती है। ये ट्रे एक बहुत डिसेंट साइज़ की ट्रे है। जो सबसे छोटा वाला माइक्रोवेव होता है उसमें आप सिर्फ एक प्लेट रख सकते हैं, इसके अंदर आप एक नॉर्मल डिश कैरी कर सकते हैं। तो इसके साथ आपको ये ट्रे देखने को मिल जाती है। एक ये वारंटी कार्ड आता है, एक इसके साथ ये रेसिपी बुक आती है। ये कुकिंग सीरीज़ का माइक्रोवेव है। इसके अंदर आप कुकिंग भी कर सकते हैं, हीटिंग भी कर सकते हैं और डीप फ्रॉस्टिंग भी कर सकते हैं। ये इसका यूज़र मैनुअल आ गया जिसके अंदर जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर 30 लेवल हीट्स के हैं और इसके अंदर 1 2 3 4 5 टोटल इसके पावर प्रोग्राम्स हैं। तो आपको हर प्रोग्राम की डिटेल रिव्यू इसके अंदर मिल जाएगा कि कैसे आपने किस प्रोग्राम की कितनी टाइमिंग होनी चाहिए, वो आपको इसके यूज़र मैनुअल में मिल जाएगा। रेसिपी कैसे बनानी है वो आपको इस रेसिपी बुक से पता चल जाएगा। ये साथ इक्विप्ड होता है 1 ईयर की कंप्लीट वारंटी के साथ। अपार्ट फ्रॉम एक्सीडेंटल डैमेज हर चीज़ कवर्ड है। तो अगर आप ढूंढ रहे हैं एक परफेक्ट माइक्रोवेव तो डॉलेंस DW374 वुड हैव बीन योर परफेक्ट चॉइस। तो अगर आप ये माइक्रोवेव लेना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर लें और ऑल ओवर पाकिस्तान आप इसकी डिलीवरी घर बैठे करवा सकते हैं। थैंक यू सो वेरी मच एंड प्लीज़ हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू सो वेरी मच।